अचानक बारिश के लिए हम लोग का काम का बहुत दिक्कत हो रहा है। अभी काम 12 दिन में ख़त्म होना चाहिए, अभी ख़त्म नहीं हो रहा है। अब और 3-4 दिन और लगेगा। और बारिश में तो बहुत दिक्कत आ रहा है। लेबर भी बहुत दुख में है। काम ख़त्म नहीं हो रहा है। घर में जाना चाहता हूँ लेकिन जा नहीं पा रही हूँ। क्या करूँ? ओके, काम खत्म करने के बाद तो मार्केटिंग भी करेंगे और ना। मार्केटिंग भी करेंगे, सब बीवी बंद बीवी बच्चे को लेके जाएंगे, बाज़ार करेंगे, लेकिन ये कुछ भी नहीं हो रहा है बारिश के कारण। बारिश के कारण। आपके यहाँ पे कितने दिनों में टारगेट रखे थे? 12 दिन में काम ख़त्म करने का टारगेट था, लेकिन अभी हुआ नहीं। और 2-3 दिन लगेगा। क्या होने से अच्छा होगा अभी? अभी बारिश तो रुक जाएगा तो बहुत अच्छा है, नहीं तो बहुत दिक्कत हो रहा है।